आपसे वीडियो एडिट के लिए साउंड इफेक्ट ढूंढना बंद कर दो, क्योंकि अब एक ही जगह पे सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। प्ले करके डाउनलोड भी कर सकते हो। अब कुछ नहीं करना है, फॉलो कर लो, बताता हूँ। चलिए फोन के स्क्रीन पे आपको सर्च करना है माई इंस्टेंट, जो भी पहले वाला लिंक आएगा उस पर क्लिक करना है और ऐसा होम पेज खुल के आ जाएगा। प्ले करके सुन के डाउनलोड भी कर सकते हैं। प्ले करके सुनने और बटन के नीचे उसका नाम लिखा है, कौन सा साउंड है, उस पर क्लिक करके यहाँ से डायरेक्ट डाउनलोड पे आ जाएंगे। यहाँ से क्लिक कर लेंगे, आपके फाइल में आ जाएगा डायरेक्टली। इन्फॉर्मेशन काम की लगी तो वीडियो को लाइक, कमेंट, फॉलो जरूर कर लेना, शेयर करना मत भूलना।